الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم وقال الله تبارك وتعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا وروى الإمام البخاري عن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم درود شریف پڑھ لیں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد گرامی قدر علماء کرام بزرگان محترم اور میرے پیارے دوستو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بہت اونچا درجے کے صحابی ہے انہوں نے امت کو ایک نصیحت فرمائی ہے کہ من اراد عزت بلا عشیرہ جو شخص عزت چاہتا ہو لیکن خاندانی نہ ہو وغنا بلا مال اور جو شخص غنی بننا چاہتا ہو مالدار بننا چاہتا ہو لیکن اس کے پاس مال نہ ہو وہ ہی بدن بلا سلطان اور جو شخص لوگوں میں اپنا رعب چاہتا ہو لوگوں میں اپنا دباؤ چاہتا ہو لیکن اس کے پاس طاقت نہ ہو وہ وجاہتن بلا اخوان اور جو شخص اپنے سماج میں اپنی سوسائٹی میں اپنے بھائیوں میں اپنا ایک مقام اور ویلیو چاہتا ہو لیکن اس کو کوئی سپورٹ نہ ہو تو وہ کیا کرے آج ہر انسان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ لوگ مجھے عزت کی نگاہوں سے دیکھے کوئی مجھے ذلیل نہ کرے ہر انسان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ میرے پاس مال بھی ہونا چاہیے ہر انسان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ لوگوں میں میرا ایک رعب دبدبا ہونا چاہیے اور ہر انسان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ میرے سماج میں میری سوسائٹی میں میرا ایک مقام اور ویلیو ہونا چاہیے تو حضرت علی فرماتے ہیں کہ اسے کوئی کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے صرف ایک کام کر لے وہ کام کون سا ہے فَلْيَخْرُجْ مِنْ ذُلِّ مَعْصِيَةِ اللَّهِ تَعَالَىٰ إِلَىٰ عِزِّ طَاعَةِ اللَّهِ تَعَالَىٰ اس کو چاہیے کہ وہ اللہ کی نافرمانی کی ذلت والے راستے کو چھوڑ کر اللہ کی اطاعت کی عزت والا راستہ اختیار کر لے بہت آسان کام ہے
और कुरान करीम को उठाए तो कुरान करीम ने इस बात को बयान किया कि जिसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत की, जिसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी की उसने अल्लाह की भी नाफरमानी की। ये कुरान करीम में बयान किया। अल्लाह फरमाते मैं युतीर रसूल फ़कद अतोल्लाह, जिसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत की, और जिसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी की उसने अल्लाह की भी नाफरमानी की। और कुरान करीम के दूसरे मकाम पर अल्लाह फरमाते मा आताकुम रसूल फ़खुदू वमा नहाकुम अन्हु फन्तहू। अल्लाह फरमाते कि मेरे महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें जिन जिन कामों के करने का हुक्म दे उनको करने वाले बन जाओ, और जिन जिन कामों से रोके उनसे रुकने वाले बन जाओ। इंसान की जिंदगी का मकसूद अल्लाह की जात है। कुरान करीम में फरमाया वमा खलकतुल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदून, हमने इंसान और जिन्नात को सिर्फ इबादत ही के लिए पैदा किया है। मा उरीदु मिनहुम मिर रिस्कियूं वमा उरीदु अन युतइमून, हम उनसे रोजी कमवाना नहीं चाहते। इन्नल्लाहा हुवर रज़ाकुल कुव्वतिल मतीन, रोजी देने वाली जात तो अल्लाह की है। तो इंसान की जिंदगी का मकसद अल्लाह की जात है। वमा खलक्तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून ऐ लियारिफून, यानी वो अल्लाह की इबादत कर करके अल्लाह की मारिफत को हासिल करे, अल्लाह के दर्जात को पहचाने, अल्लाह के मकाम को पहचाने के वही हमारा मालिक, वही हमको पैदा करने वाला, वही हमें रोजी देने वाला। तो अल्लाह की जात तक पहुंचने का रास्ता कुरान करीम में बयान कर दिया। फरमाया कुल, मेरे महबूब ऐलान कर दो, मेरे महबूब अपनी उम्मत को ये बात बतला दो, इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हो, अगर तुम अल्लाह से ताल्लुक जोड़ना चाहते हो, अगर तुम अल्लाह के करीब होना चाहते हो, अगर तुम अल्लाह की जात तक पहुंचना चाहते हो, तो इसके लिए डायरेक्ट अल्लाह तक नहीं पहुंच सकते, इसके लिए एक काम करना होगा, फत्तबिउनी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करनी होगी। अल्लाह फरमाते मेरे बंदो, अगर तुम मुझसे मोहब्बत करना चाहते हो तो मुझसे मोहब्बत करने का एक रास्ता यह है कि मेरे महबूब की इताअत करो। और कुरान करीम के दूसरे मकाम पर अल्लाह फरमाते लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, अल्लाह फरमाते मेरे महबूब को मैंने तुम्हारी तरफ एक नमूना बनाकर भेजा, मेरे महबूब की जिंदगी तुम्हारे लिए नमूना है। इसलिए हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाजें पढ़कर दिखला दी, रोजे रखकर दिखलाए, जिंदगी के हर मरहले पर हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमल करके बतलाया। यहाँ तक कि ये भी कहा गया कि अगर तुम दावत की मेहनत करते हो, अगर तुम लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाते हो, अल्लाह के पैगाम को पहुँचाने में मुजाहदे करते हो, उसके बावजूद भी तुम्हारी बातों का कोई मजाक उड़ाता है, उसके बावजूद भी तुम्हारी कोई बुराई करता है, मेरे महबूब की मक्के की 13 साल जिंदगी को सामने ले आओ, कि मेरे महबूब मक्के की 13 साल जिंदगी में अबू जहल को अबू लहब को अल्लाह की तरफ बुलाते गए, लेकिन अबू जहल और अबू लहब पूरी जिंदगी मुखालफत ही करते गए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी वो जिंदगी है जिसमें सारे तरीके मौजूद है। इंसान कामयाब वो है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर अमल करे, और वो इंसान नाकाम है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर अमल न करे। खिलाफे पयंबर कसेरा गुजीद, खिलाफे पयंबर कसेरा गुजीद के हरगिज बमंजिल न खौद रसीद। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े अल्लाह के वली फरमाते हैं, मोहम्मद के तरीके से कदम जो भी हटाएगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताज जो भी छोड़ देगा, मोहम्मद के तरीके से कदम जो भी हटाएगा कभी रास्ता न पाएगा, कभी मंजिल न पाएगा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करोगे, दुनिया में भी कामयाबी, आखिरत में भी कामयाबी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिलाफ वर्दी में जिंदगी गुजारोगे, दुनिया में भी नाकामी, आखिरत में भी नाकामी है। जो हदीस पाक अभी मैंने आप लोगों के सामने पढ़ी थी, उसके बयान करने वाले हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु हैं, फरमाते हैं अल्लाह के रसूल हम आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं, लेकिन मोहब्बत का मेयार तो बताओ कि आपसे मोहब्बत किस दर्जे की होनी चाहिए,
और साहबाए किराम की मोहब्बत तो बेमिसाल है। साहबाए किराम की मोहब्बत के बारे में क्या कहना, लेकिन अल्लाह के रसूल ने क्या फरमाया, ला युमिनु अहदुकुम, वो मोमिन है ही नहीं, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकुना हब्ब इलैहि मिन वालिदिहि व वलदिहि वन्नास अजमाइन। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से वो आदमी मोमिन हो ही नहीं सकता जिसके नज़दीक में उसके वालिदैन से, उसकी औलाद से और तमाम लोगों से ज़्यादा महबूब ना बन जाऊँ। यानी माँ बाप की मोहब्बत पीछे होनी चाहिए, अल्लाह के रसूल की मोहब्बत आगे होनी चाहिए, औलाद की मोहब्बत पीछे होनी चाहिए, अल्लाह के रसूल की मोहब्बत आगे होनी चाहिए, तमाम लोगों की, तमाम रिश्तेदारों की मोहब्बत पीछे होनी चाहिए और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत आगे होनी चाहिए। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो नबी है जो उम्मत से भी मोहब्बत करने वाले हैं। आज आदमी आम तौर पर एक इंसान दूसरे इंसान से मोहब्बत करता है तो उसके पीछे तीन बातें होती हैं। या तो एक इंसान दूसरे इंसान से इसलिए मोहब्बत करता है कि उसके पास खूबसूरती है। अगर किसी के पास खूबसूरती हो, चाहे चेहरे की खूबसूरती हो, चाहे दिल की खूबसूरती हो, तो हमारा दिल उसकी तरफ झुक जाता है, हमारा दिल उसकी तरफ माइल हो जाता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को उठाओ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़ो, दुनिया में आपके जैसा खूबसूरत आदमी कोई आया ही नहीं और न कयामत तक आएगा। हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने वो खूबसूरती अता की। अगर हमें मोहब्बत करने का हक था तो हम हमारे नबी से मोहब्बत करने वाले बनते, और मोहब्बत का तकाजा ये है कि हमारे नबी जिन कामों को करने का कहे उन कामों को करने वाले बन जाए, जिन कामों से रोके उन कामों से रुकने वाले बन जाए। हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबसूरती का आलम क्या था। एक सहाबी जिनका नाम है हजरत बरा बिन आसिब रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैं एक मर्तबा अपने दोस्तों के साथ बैठा हुआ था, आसमान पर 14वीं रात का चांद निकला हुआ था। हजरत बरा बिन आसिब फरमाते हैं कि मैं अपने दोस्तों के साथ बातें करने लगा कि ये आसमान का चांद चमकदार नजर आता है या ये मेरे महबूब का चेहरा चमकदार नजर आता है। हजरत बरा बिन आसिब फरमाते हैं कि मुझसे रहा नहीं गया, हम फैसला न कर पाए लेकिन हमारे आका करीब से गुजरे। हजरत बरा बिन आसिब फरमाते हैं मुझसे रहा नहीं गया, मैं खड़ा हो गया और मैंने कहा उस जात की कसम जिसके कब्जे में मेरी जान है, अगर से ये आसमान का चांद चमकदार नजर आता हो लेकिन मेरे महबूब के चेहरे के सामने वो चांद भी मान पड़ चुका है। तो खूबसूरती का आलम, अगर हम खूबसूरती देखें तो हमारे आका की खूबसूरती बेमिसाल है। आपने ये बात सुनी होगी कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम हसीन थे। अरे थे ने, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने दुनिया का आधा हौसला दिया था, ये लोग हम सुनते आए हैं, लेकिन हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम हसीन है, हमारे आका जमील है, हमारे आका भी खूबसूरत है, दोनों में फर्क क्या है। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबसूरती का आलम ये था कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वसलाम के चेहरे को देखकर मिस्र की औरतों ने अपनी उंगलियां काट ली, अगर यही मिस्र की औरतें मेरे महबूब के चेहरे को देख लेती तो अपने दिल काट लेती। ये हजरत आयशा का जवाब है, लेकिन एक और जवाब सुनो। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वसलाम हसीन थे और हमारे आका जमील थे, दोनों में फ़र्क क्या है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वसलाम के चेहरे को देखकर मिस्र की औरतों ने अपनी उंगलियां काट ली और हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे को देखकर सहाबाए किराम ने अपनी गर्दनें कटवा ली। कितना अल्लाह ने हुस्न दिया था। अगर मोहब्बत करने का हक था तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते, इताअत करने का हक था तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करते। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबसूरती का आलम यह था कि गोया आपके गाल में सूरज तैर रहा हो। और हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि जब आप मुस्कुराते थे, जब आप हंसते थे तो आपके दांतों की चमक सामने वाली दी दीवार पर नजर आती थी। अल्लाहु अकबर कबीरा, कैसा हुस्न था। अगर आदमी एक इंसान दूसरे इंसान से मोहब्बत करता है तो एक सबब तो यह है कि खूबसूरती की वजह से मोहब्बत करता है, दूसरा सबब यह है कि माल की वजह से मोहब्बत करता है। किसी इंसान के पास माल होता है तो हमारा दिल उसकी तरफ झुक जाता है, उसकी तरफ माइल होता है। मेरे प्यारे दोस्तों, हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मालदार थे।
आज हम लोगों का ख्याल ये कि नबी गरीब थे, नहीं थे मेरे दोस्तों। नबी ने गुर्बत को पसंद किया था, माल को पसंद नहीं किया था। आपकी गुर्बत इख्तियारी थी, वरना अल्लाह ने तो कहा था मेरे महबूब अगर आप चाहे तो आपके लिए उहद पहाड़ को सोना बना दिया जाए। और इतना ही नहीं, जो लोग मक्का गए हैं उन्होंने देखा होगा कि उहद पहाड़ कितना बड़ा पहाड़ है। अगर आप चाहे तो आपके लिए उहद पहाड़ को सोना बना दिया जाए। तो मेरे महबूब ने अल्लाह के सामने हाथ उठा लिए और कहा कि इलाहुल आलमीन, मैं नहीं चाहता हूं कि मेरे लिए उहद पहाड़ सोने का बन जाए, बल्कि मैं तो ये चाहता हूं कि मुझे एक दिन रोजी मिले तो एक दिन फकर व फाका करना पड़े। जिस दिन मुझे रोजी मिलेगी उस दिन मैं तेरा शुक्र अदा करूंगा, और जिस दिन मुझे फकर व फाका करना पड़ेगा उस वक्त मैं सब्र करूंगा, शुक्र करके मेरी उम्मत के मालदारों को सबक सिखलाऊंगा और सब्र करके मेरी उम्मत के गरीबों को सबक सिखलाऊंगा। तो हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने माल भी दिया था। अगर मोहब्बत करने का हक था तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले बनते। तीसरी चीज़ है, ऐसे तो बहुत सारी चीज़ें उलमा ने लिखी है, कमाल की वजह से मोहब्बत करता है। देखो ना, कोई अच्छा सा डॉक्टर हो और जिसकी दवा से ऐसे शिफा देने वाली ज़ात अल्लाह की है, लेकिन कोई अच्छा सा डॉक्टर हो उसकी दवा से अल्लाह हमें शिफा दे देता है तो डॉक्टर के लिए दिल से दुआ निकलती है, अल्लाह डॉक्टर की ज़िंदगी को बढ़ाए। इसलिए कि उसका शिफा याब रहना दूसरों के लिए आसानी है और दूसरों के शिफा का ज़रिया है। तो हम किसी दुनिया वाले का कोई कमाल देखते हैं तो हमारा दिल उसकी तरफ माइल हो जाता है। और आज हमारे नौजवानों को देखो भाई, उसकी फ़िल्म तो इंडिया से अमेरिका पहुँच गई, खुश हो गया, कमाल दुनिया में देखा। इसकी फिल्म इंडिया से अमेरिका पहुंची, तुम खुश हो गए। मेरे नबी जमीन से फर्श अर्श पर पहुंच गए। हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने अजीब व गरीब कमाल दिए थे। आपके कमाल को देखो, एक सहाबी है जिनका नाम है हज़रत क़तादा बिन नौमान रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु, गज़वे उहद में गए हैं और गज़वे उहद में जाने से कुछ दिन पहले उनकी शादी हुई है, नई शादी है। ये सहाबा इकराम हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में इतने आगे निकल चुके थे कि ये नहीं देखा कि मेरी नई शादी हुई है। जहाँ तकाज़ा हुआ, अल्लाह के रास्ते में निकलने का तकाज़ा हुआ, फ़ौरन निकल गए। हज़रत क़तादा बिन नौमान रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु गज़वे उहद में गए हैं, अल्लाह के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी गज़वे उहद में है। हज़रत क़तादा बिन नौमान को दुश्मनों की तरफ से एक इतना सख्त तीर लगा और ऐसी मार लगी जिसकी वजह से हज़रत क़तादा बिन नौमान की आंखें लटक गई और बाहर आ गई। अब वो अल्लाह के रसूल को उहद के मैदान में तलाश कर रहे हैं, अइन रसूलुल्लाह, अल्लाह के रसूल कहाँ है, अल्लाह के रसूल कहाँ है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे, हज़रत क़तादा बिन नौमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ नहीं किया, सिर्फ उस आंख को जो लटक गई थी। आज मेरे लिए बोलना बहुत आसान है, आप लोगों के लिए सुनना बहुत आसान है, लेकिन जो हजरत क़तादा पर गुजरी होगी उनसे पूछो कि दुश्मनों की तरफ से तीर लगा और आंख लटक गई। हजरत क़तादा फरमाते हैं कि मेरे महबूब ने उस आंख को अपने हाथों में लिया और यूं फिट कर दिया, कुछ नहीं किया, हाथों में लिया और यूं फिट कर दिया। हजरत क़तादा फरमाते हैं कि मुझे जिंदगी भर उस आंख पर कभी दर्द नहीं हुआ। वो आंख जो पहले से सही सालिम थी उसमें तो कभी कभी दर्द होता था, लेकिन वो आंख जिस आंख पर मेरे महबूब का हाथ लगा है उस आंख पर मुझे कभी जिंदगी में दर्द नहीं हुआ। फिर हजरत क़तादा की बात सुनो कि वो आंख जो पहले से सही सालिम थी उस आंख से तो मैं दीन के उजाले में देखता था, रात को अंधेरे में मुझे कुछ भी नजर नहीं आता था, लेकिन वो आंख जिस आंख पर मेरे महबूब का हाथ लगा है दिन के उजाले में भी नजर आता है, रात को अंधेरे में भी नजर आता है। कितना अजीब और गरीब कमाल है हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, कि हज़रत क़तादा फरमाते हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ मेरी आँखों पर लगा तो मेरी आँखों का मुकद्दर बदल गया। तो मेरे प्यारे दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ आँख पर लग जाए उस आँख का मुकद्दर बदल जाता है। अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका, अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें जिस इंसान में लगेगी और जिस इंसान में दाखिल होगी, क्या उस इंसान का मुकद्दर नहीं बदलेगा? बदलेगा मेरे दोस्तों।
लेकिन शर्त यह है कि हम अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करने वाले बन जाए। अल्लाह के रसूल से मोहब्बत का तकाजा यह है कि आपकी मोहब्बत में अल्लाह के रसूल ने जिन बातों को करने का हुक्म दिया उन बातों को करने वाला बन जाए, जिन बातों से रोका उन बातों से रुकने वाला बन जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ हजरत कतादा की आंखों पर आया, हजरत कतादा फरमाते मेरी आंखों का मुकद्दर बदल गया। और आज मेरे दोस्तों हम अल्लाह के रसूल के तरीके से इतने गाफिल हो चुके हैं कि हमारे चेहरे पर दाढ़ी तक नहीं है, दाढ़ी तक नहीं है, कोई गुनाह नहीं समझता। जवानों की बात छोड़ो, बूढ़े हो गए, उम्र हो गई, एक पांव कब्र में लटक रहा है, लेकिन दाढ़ी की आज तक तौफीक नहीं हुई। तो मेरे प्यारे दोस्तों, कल कयामत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचानने का और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश का एक ही जरिया होगा कि दुनिया में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर अमल किया होगा तो आखिरत में कामयाबी है, दुनिया में भी कामयाबी है। और अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नतों के जनाजे निकाले होंगे, आपके चेहरे मुबारक को गंदी नाली में फेंका होगा, कल कयामत में नबी उसकी सिफारिश नहीं करेंगे बल्कि कहेंगे जा तू मेरा उम्मत ही नहीं है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, कयामत में हमारे अमाल काम आने वाले नहीं हैं, अच्छे अमाल काम आएंगे, लेकिन सबसे ज्यादा बख्शीश का जरिया वो होगा कि हमारे आका सिफारिश करेंगे। आपकी सिफारिश होगी तो उम्मती जन्नत में जाएगा, आपके इशारे पर उम्मती जाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, एक वजह तो यह है कि इंसान दूसरे इंसान से मोहब्बत करता है तो खूबसूरती है। अब हमारे आका की खूबसूरती देखे तो भी बेमिसाल, माल की वजह से इंसान मोहब्बत करता है, हमारे आका के पास माल भी बेमिसाल, कमाल की वजह से मोहब्बत करता है, हमारे आका का कमाल भी बेमिसाल। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा मक्के में है, अबू जहल अल्लाह के रसूल को गालियां दे रहा है, अल्लाह के रसूल को गालियां दे रहा है, अल्लाह के रसूल ने कोई जवाब नहीं दिया। चूंकि आपके अखलाक ऐसे थे, आप गाली का जवाब गाली से नहीं देते थे बल्कि अल्लाह के रसूल खामोशी से सुन रहे हैं। अबू जहल को उसके दोस्तों के साथ गाली दे रहा है, बड़ा गुस्सा आ गया कि मैंने मोहम्मद को गाली दी और मोहम्मद ने कुछ जवाब नहीं दिया, मैंने मोहम्मद को बुरा भला कहा, मोहम्मद ने कुछ जवाब नहीं दिया। वो अबू जहल अल्लाह के रसूल के पास आया, अल्लाह के रसूल के पास आया और कहा कि आप हकीकत में नबी है, आपको ही अल्लाह ने नबी बनाया, आपके अलावा और कोई नहीं मिला कि जिसको अल्लाह नबी बना लेता, आप ही को अल्लाह ने नबी बनाया। फिर अबू जहल के बारे में लिखा कि उसके हाथ में मुट्ठी में कुछ रखा हुआ है, कंकरिया है या कुछ और है, सारे जितने उसके दोस्त थे 11-12 सबके हाथ में कुछ, किसी के हाथ में कंकरी है, किसी के हाथ में खजूर का छिलका है, ये सारी चीजें रखी हुई है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर कहने लगा, अबू जहल आप हकीकत में नबी है तो बताओ कि हमारी मुट्ठी में क्या है। अगर आप सच्चे नबी हैं, आप हकीकत में नबी हैं, तो आप बतलाओ कि हमारी मुट्ठी में क्या है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कमाल ये नहीं है कि मैं बतलाऊं कि तेरी मुट्ठी में क्या है, कमाल तो ये है कि तेरी मुट्ठी में जो चीज़ है वो खुद बतला दे कि मैं कौन हूँ। बस अल्लाह के रसूल का इतना कहना था कि वो मुट्ठी हरकत करने लगी। अब वो तो बंद कर रहा था बराबर अपनी मुट्ठी को, लेकिन मुट्ठी हरकत कर रही है, अब उसमें कंकर है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुव्वत की गवाही कंकरियों ने दे दी, का अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह। वो कंकरियों में से आवाज आ गई कि हम गवाही देते हैं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है, तो इससे बड़ा कौन सा कमाल हो सकता है कि हमारे आका ताजदारे मदीना मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो नबी है जिनको हमने नबी माना, दुश्मनों ने भी आपको हक पर माना, जानवरों ने भी आपको नबी माना, यहां तक कि बेजान चीजों ने भी आपको नबी मान लिया। तो कमाल की वजह से एक इंसान दूसरे इंसान से मोहब्बत करता है। और जो आखिरी चीज है एहसान, हमारे आका के एहसान कितने हैं, आपके एहसान को गिनना चाहे तो गिन नहीं सकते, आपके एहसान को शुमार करना चाहे तो शुमार नहीं कर सकते। आज मेरे प्यारे दोस्तों, हम पर कोई थोड़ा सा एहसान कर दे ना तो पूरी जिंदगी उसकी तरफ दिल माइल हो जाता है और पूरी जिंदगी के लिए उसकी तरफ दिल झुक जाता है। हमारे आका ताजदारे मदीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहसान उम्मत पर कितने हैं। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है कि एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने पूछा, अल्लाह के रसूल आपकी तो पूरी जिंदगी तकलीफों वाली थी, आपकी कोई सुबह ऐसी नहीं थी जिसमें आपको कोई तकलीफ ना पहुंची हो, कोई शाम ऐसी नहीं थी जिसमें आपको कोई तकलीफ ना पहुंची हो, लेकिन अल्लाह के रसूल आपकी जिंदगी का सबसे बड़ा तकलीफ वाला दिन कौन सा था।
हजरत आयशा ने पूछा कि अल्लाह के रसूल, आपकी तो सारी जिंदगी तकलीफों वाली है, आपकी तो सारी जिंदगी परेशानियों वाली है, लेकिन मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि आपकी जिंदगी का सबसे बड़ा तकलीफ का दिन कौन सा था? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत आयशा ने जब ये सवाल किया, अल्लाह के रसूल रो पड़े, अल्लाह के रसूल के आंखों से आंसू के कतरे जारी हो गए। हजरत आयशा घबरा गई कि अल्लाह के रसूल मुझसे नाराज हो गए, अल्लाह के रसूल को मुझसे तकलीफ पहुंची। हजरत आयशा ने फरमाया, अल्लाह के रसूल आप मुझसे नाराज ना हुई है, इसलिए कि मैं आपको तकलीफ पहुंचाना नहीं चाहती थी, मैं तो सिर्फ पूछना चाहती थी। उस वक्त अल्लाह के रसूल ने फरमाया, मेरी आयशा, मैं इसलिए नहीं रोता हूं कि तूने मुझसे ये सवाल कर लिया, बल्कि मैं रोता तो इसलिए हूं कि कहीं ये तकलीफ तेरे सामने बयान कर दूं, मेरे रब्बुल आलमीन की शिकायत ना हो जाए। कई तकलीफ मैं तेरे सामने बयान कर दूं, मेरे रब्बुल आलमीन की शिकायत ना हो जाए। हजरत आयशा के सामने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आयशा, अगर मेरी तकलीफ का दिन सुनना चाहती हो तो सुनो, मैं मक्के में नबी बनाया गया, मैंने मक्के में लोगों को हक की तरफ बुलाया, कलमे की तरफ बुलाया, ईमान की तरफ बुलाया। मक्के वालों ने मेरी बातें सुनने से इनकार कर दिया, मक्के वालों ने मेरी बातों को ठुकरा दिया, तो मैं मक्के वालों से ना उम्मीद होकर ताइफ गया हूँ, और ताइफ में ये उम्मीद है कि मक्के वालों ने मेरी बातें नहीं सुनी है, ये ताइफ वाले मेरी बातें सुन लेंगे। हमारे आका ताइफ गए, हम सुनते आए, पढ़ते आए, लेकिन कैसे गए? 8 दिन का रास्ता है, पहाड़ी रास्ता है। अल्लाह के रसूल अपने नाजुक कदम से चलते थे, फिर पांव पकड़कर बैठ जाते, चलते फिर पांव पकड़कर बैठ जाते। 8 दिन के बाद ताइफ पहुंचे हैं और वहां के लोगों को हक की तरफ बुलाया है, लेकिन वहां के लोगों ने आपकी बातों को सुनने के बजाय आपके साथ जो सलूक किया वो आप जानते हैं। क्या सलूक किया? आपको पत्थरों से मारा, आपके पांव मुबारक लहू लुहान कर दिए, आपको इतना मारा। किताबों में लिखा है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर तरफ से पत्थर पड़ते थे, और आपने फरमाया कि ओ ताइफ वालों, तुम मुझे मारना चाहते हो, मार लो, लेकिन मेरी बात तो सुन लो कि मैं तुम तक क्या पैगाम पहुंचाने आया हूँ, मैं तुम्हें क्या दावत देने आया हूँ, मैं तुम्हें क्या बात बतलाने आया हूँ। लेकिन उन ताइफ वालों ने जो सुलूक किया, फरिश्ते देख रहे हैं, फरिश्तों ने अल्लाह रब्बुल आलमीन से शिकायत की, इलाहुल आलमीन तू देख रहा है तेरे महबूब के साथ क्या सलूक किया गया, तेरे महबूब के साथ क्या बर्ताव किया गया, अल्लाह इजाजत दे दे इन ताइफ वालों को खत्म करके रख दिया जाए, इन ताइफ वालों को खत्म कर दिया जाए, इन ताइफ वालों को मिटा दिया जाए। अल्लाह ने फरमाया, मेरे फरिश्तो, मेरी तरफ से तो तुम्हें फुल इजाजत है, मेरी तरफ से तो तुम्हें फुल परमिशन है, लेकिन इन ताइफ वालों की कार्रवाई शुरू करने से पहले मेरे महबूब से भी इजाजत ले लेना कि मेरे महबूब का मशवरा क्या है, मेरे महबूब की राय क्या है। इस वाकये से यह मालूम हुआ कि अल्लाह ने फरिश्तों को यह बतलाया कि मेरे फरिश्तो, तुम ये समझते हो कि मेरे महबूब दुश्मनों से बदला लेकर खुश होते हैं, ये बात हरगिज नहीं है। मेरे महबूब दुश्मनों से बदला लेकर खुश नहीं होते हैं, बल्कि दुश्मनों को माफ करके खुश होते हैं। आज मेरे प्यारे दोस्तों, आकाए दो जहां के एहसान देखो, उम्मत के पत्थर खाए हैं, फिर भी उसके बावजूद उम्मत को बुरा भला नहीं कहा, बल्कि कहा, अल्लाह मेरी कौम को हिदायत दे दे, ये मुझे नहीं जानती है, ए अल्लाह मेरी कौम को माफ़ कर दे, ये मुझे नहीं जानती है। और आज मेरे दोस्तों, हमारे दिलों का बिगाड़ देखो कि बेटा बाप को माफ़ करने के लिए तैयार नहीं है, माँ बेटी को माफ़ करने के लिए तैयार नहीं है, बेटी माँ को माफ़ करने के लिए तैयार नहीं है। आपस में एक एक दूसरे की जलन ऐसी है, एक एक दूसरे के बारे में दुश्मनियाँ ऐसी भरी हुई है, हर वक्त ये दिल में एहसास रहता है कि कब उससे बदला लूं, कब उससे इंतकाम लूं। मेरे प्यारे दोस्तों, ये दिलों की जलन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आमाल को बर्बाद कर देती है, नेकियों को बर्बाद कर देती है। आज मुसलमान आम मुसलमान के बारे में बुरा गुमान करता है, हालांकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने किसी मुसलमान के बारे में अच्छा गुमान किया, हमारे आका फरमाते हैं, और एक बात सुन लेना, हमारे नबी से बढ़कर दुनिया में कोई सच्चा नहीं है। हमारे नबी फरमाते हैं कि जिसने किसी मुसलमान के बारे में, आम मुसलमान के बारे में, चाहे वो चेहरे पे दाढ़ी रखता हो ना रखता हो, चाहे वो नमाज़ पढ़ता हो ना पढ़ता हो, चाहे वो रोज़े रखता हो ना रखता हो, चाहे वो अच्छे अमाल करता हो ना करता हो, लेकिन नाम से मुसलमान है, चेहरे से मुसलमान है, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि जो किसी आम मुसलमान के बारे में अच्छा गुमान रखे, मैं उसको दुनिया में जन्नत की बशारत देता हूं। आज मेरे प्यारे दोस्तों, हमारे दिलों की जलन एक एक दूसरे के साथ आपस में मोहब्बतें टूटी हुई है। और मेरे प्यारे दोस्तों, एक बात याद रखना,
आज मेरी एक बात को याद रखो, इस बात को तवज्जो से सुनो, आम मुसलमानों के बारे में बुरा गुमान करोगे उसकी सजा तो अलग है, लेकिन अगर किसी ने उलमा के बारे में बुरा गुमान किया, याद रखो इस बात को, किसी ने किसी आलिम को जलील निगाहों से देखा, हकीर निगाहों से देखा, किसी आलिम को ऐसी गिरी हुई निगाहों से देखा, मेरे प्यारे दोस्तों किताबों में लिखा है कि जिसने किसी आलिम को, जिसने किसी इल्म वाले को, जिसने किसी हाफिज को, जिसके सीने में कुरान है, जिसके सीने में हदीस है, जो नमाज पढ़ाता है, जो मौसिन अजान देता है, उनको हकारत की नज़र से देखा, अल्लाह 7 नस्लों तक कुरान की दौलत से महरूम कर देगा। अल्लाह 7 पुश्तों तक कुरान की दौलत को छीन लेगा। उसकी 7 पुश्तें कुरान नहीं पढ़ सकती है, उसकी 7 पुश्तें इल्म हासिल नहीं कर सकती है। अल्लाह 7 नस्लों तक इल्म की दौलत से महरूम कर देगा। और अगर इल्म मिल भी गया, अमल की दौलत से महरूम है। उलमा के साथ बदसलूकी करने वाले, उलमा के साथ गलत सलूक करने वाले, यही सिर्फ उलमा को हकारत की नजर से देखने वाले, जलील निगाहों से देखने वाले, हकीर निगाहों से देखने वाले, गिरी हुई निगाहों से देखने वाले, कुरान की दौलत से महरूम है। और मेरे प्यारे दोस्तों, दुनिया में गुनाह है, उसकी सजा भी है, मालूम है ना आपको, गुनाह है। कुरान कहता है चोरी करो, वस्सारिकु वस्सारिकतु फक्तु अयदियहुमा, कि उसके हाथ को काट दिया जाएगा। जीना करो, सजा मौजूद है। अगर शादीशुदा है, पत्थरों से मार के खत्म करो। अगर कुंवारा है, बगैर शादी वाला है, तो उसको 100 कोड़े लगाए जाएंगे। कुरान में सारी गुनाह बयान, सारे गुनाह बयान किए गए, गुनाह की सजा बयान की गई। लेकिन वो आदमी जो मौज़िन के साथ, जो अजान देने वालों के साथ, जो इमामों के साथ, जो उलमा के साथ गलत सलूक करे, पूछो कुरान से क्या सजा है। कुरान से पूछो कि जो उलमा के साथ गलत सलूक करता है, जो अल्लाह वालों के साथ गलत सलूक करता है, जो अजान देने वालों के साथ गलत सलूक करता है, जो मदरसे पढ़ाने वालों के साथ गलत सलूक करता है, कुरान करीम इसके बारे में साइलेंट है, कोई जवाब नहीं। कुरान करीम में उसके बारे में कोई सजा बयान नहीं की गई है। हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर दुनिया में कोई सच्चा इंसान, अरे बोलो, कभी आप अपनी मर्जी से बोलते थे, अल्लाह की मर्जी से बोलते थे? कुरान करीम में फरमाया वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुहा। अल्लाह फरमाते मेरे महबूब कभी अपनी मर्जी से नहीं बोलते, मेरे महबूब कभी अपनी मर्जी से बात नहीं करते, मेरे महबूब कभी अपनी मर्जी से कलाम नहीं करते, बल्कि मेरे महबूब जो भी बोलते हैं जुबान मेरे महबूब की हुआ करती है। कलाम तो खुद रब्बुल आलमीन का होता है, बात किसकी है? अल्लाह की। हमारे आका जो भी बोलते थे अल्लाह की मर्जी से बोलते थे। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ लो, जिसने उलमा के साथ बुरा सलूक किया है, जिसने अल्लाह वालों के साथ बुरा सलूक किया है, कल कयामत में मैं और मेरा अल्लाह उसके साथ जंग करने के लिए तैयार हो जाएंगे। अरे दुनिया का कोई बड़ा आदमी कह दे कि मैं तुझसे जंग करूंगा, तो हमारी कैफियत क्या होती है? मेरे प्यारो, मैंने आपको ये बात बतलाई कि आकाए दो जहां के एहसान इतने हैं कि आपने उम्मत के पत्थर खा खा कर भी कभी उम्मत को बद्दुआ नहीं दी। लेकिन हमारे नबी फरमाते हैं कि जिसने कुरान वाले को, जिसने इल्म वाले को, जिसने वो जिसके सीने में कुरान है, जिसके सीने में हदीस है, उसके साथ बुरा सलूक किया है, उसको हकारत की नज़र से देखा है, हमारे आका फरमाते कि कल कयामत में मैं और मेरा रब उसके साथ जंग करेंगे। आज मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह के खजाने में कोई कमी है? बोलो मेरे प्यारे दोस्तों, अरे बोलो ना जोर से, कमी है? कोई कमी नहीं है। अल्लाह मालिक है, अल्लाह सारी चीजों पर कादिर है। कम से कम इस बात का तसव्वुर करो, अल्लाह चाहता तो हमें भी कुरान की दौलत दे सकता था, अल्लाह चाहता तो हमें भी हदीस का इल्म दे सकता था, लेकिन क्यों नहीं दिया? अल्लाह ने किसके सीने को पसंद किया है? आज मेरे प्यारे दोस्तों, उलमा के साथ बदसलूकी की जाएगी तो तुम्हारे जनाजे की नमाज पढ़ाने वाला कौन रहेगा? उलमा के साथ बदसलूकी करोगे, तुमको सही तरीके से कफन देने का, सही तरीके से तुम्हारी जनाजे की नमाज पढ़ाने का तरीका तुम्हें कौन सिखलाएगा? आज सोचते बास लोग ये कहते हैं, मौल साहब वो आलिम की कमी है, वो आलिम में ऐसी खूबियाँ नहीं है जैसी तुम कहते हो। नहीं मेरे प्यारे दोस्तों, एक बात सुनो, अगर आप लोग ईसा के सवाब के लिए कुरान छपवावे, आप लोग ईसा के लिए सवाब के लिए, अब तो कंप्यूटर का ज़माना है, उसमें बाज़ मरतबा ऐसा होता है गलतियाँ भी हो सकती है, होती है ना गलती, छपाई में गलती हो जाती है, तो अगर कोई कुरान करीम गलत छप जावे, उसमें बहुत सारी गलतियाँ हो, तो तुम क्या करोगे? उस कुरान को फेंक दोगे?
अरे बोलो ना, फेंक दोगे? नहीं फेंकोगे, बल्कि क्या करोगे, उसको कपड़े में लिपट कर, कपड़े में बांध कर ऊंची जगह पर इकराम से रखोगे कि ये भी अल्लाह का कलाम है। चाहे उससे फायदा हासिल नहीं कर सकते हैं, लेकिन है तो अल्लाह का कलाम, है तो अल्लाह का कलाम। तो अगर तुम्हें उलमा की कोई कमी नजर आए तो तुम्हें तो इस बात का हक नहीं लगता कि तुम उसकी कमी को उछालते फिरो, तुम्हें तो इस बात का हक नहीं लगता कि तुम्हें उसकी कमी की इशारत करते फिरो, बल्कि तुम ये सोचो कि मेरा सीना कैसा गंदा सीना है। अल्लाह ने उसके सीने को तो अपने कुरान के लिए चुना है। जब अल्लाह चुने तो वो आदमी गलत हो सकता है? हाँ, इंसान से गुनाह होता है, कोई ऐसा नहीं कि गुनाहों से पाक आदमी हो, हर आदमी गुनाह कर सकता है। लेकिन अगर कोई आलिम की कमी नजर आए तो हम उससे फायदा नहीं उठा सकते हैं, लेकिन उसको बुरा भला भी नहीं कह सकते। अगर जिल्लत की निगाहों से देखा, अगर हकारत की निगाहों से देखा, फरमाया कल कयामत में ऐलान जंग है, कौन बर्दाश्त करेगा? आकाए दो जहां की तो असल में बात क्या कर रहा था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को मोहब्बत के साथ जिंदगी गुजारने की तालीम दी है। आकाए दो जहां की मोहब्बत देखो, आपके एहसान देखो, गज़वे उहद में आपके दांत मुबारक को शहीद किया गया, आपको पत्थरों से मारा गया, आपका पूरा मुंह लहू लुहान हो गया। अब सहाबा इकराम डरते हैं कि अल्लाह के रसूल ने आज बद्दुआ कर दी तो सारी उम्मत हलाक हो जाएगी, सारी उम्मत बर्बाद हो जाएगी। लेकिन सहाबा फरमाते हैं कि हमें इतना प्यारा नबी मिला कि अपने दोनों हाथों को आसमान की तरफ उठाए और कहा, दोनों हाथों को आसमान की तरफ उठाए और कहा, अल्लाह मेरे किसी गुनाह की सजा है, मेरा कोई कसूर है जिसकी वजह से तूने मेरे मुंह को खून से मला है, अल्लाह अल्लाहुम्मा ग़फिर ली क़ौमी फ़इन्नहुम ला यअलमून, अल्लाह मेरी कौम नहीं जानती है, मेरी कौम को माफ कर दे, ये मेरे कसूर की सजा है, ये मेरे गुनाह की सजा है। अगर इससे सदके भी मेरी उम्मत को हिदायत मिलती है तो सौदा सस्ता है। आज मेरे प्यारे दोस्तों, वो नबी जो अपनी सारी जिंदगी में रोए, वो नबी जो अपनी सारी जिंदगी उम्मत के लिए तड़पे, और आज उम्मत ही का हाल ये है कि रमजान में रोजे रखने को तैयार नहीं है, आज उम्मत ही का हाल ये है कि रमजान में नमाज पढ़ने को तैयार नहीं है, कल कयामत में नबी के सामने क्या जवाब दोगे? मेरे प्यारे दोस्तों, अब तो सुनना सुनाना बहुत हो गया, रोजाना हमने बयान सुने, रोजाना हमने बातें सुनी, आज तो इरादा करो मेरे प्यारे दोस्तों कि हम अपने दिलों को दुश्मनियों से पाक और साफ रखेंगे इंशाअल्लाह, जोर से बोलो इंशाअल्लाह, नमाज की पूरी पूरी पाबंदी करेंगे इंशाअल्लाह, अपने बच्चों को कुरान करीम की तालीम सिखाएंगे इंशाअल्लाह। और मैं बार बार ये बात कहता आया हूँ, कुरान करीम की तालीम अपने बच्चों को सिखाओ। मेरे प्यारे दोस्तों, हमने नहीं सीखा, कोई इंसान हमेशा के लिए दुनिया में नहीं आया, कबर में उसको जाना है, उसको मौत आनी है। अगर बच्चों को कुरान सिखाया है, बच्चों को दीनी इल्म सिखाया है, उसकी कबर उसके लिए राहत बन जाएगी। अगर बच्चों के पास इल्म नहीं है तो आज से इरादा करना है नमाज की पाबंदी, कहो इंशाअल्लाह, रोजे की पाबंदी इंशाअल्लाह। और मैं पहले भी ये बात बता चुका हूँ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने रमजानुल मुबारक का एक रोजा बगैर किसी शरई उज्र के छोड़ दिया, उसको कोई वजह नहीं थी, कोई उज्र नहीं था, कोई बीमारी नहीं थी, कोई तकलीफ नहीं थी, और बगैर किसी शरई उज्र के रमजानुल मुबारक का एक रोजा छोड़ा, हमारे आका फरमाते हैं कि वो पूरी जिंदगी के रोजे रख ले, लेकिन एक रोजे में जो बरकत हासिल होनी चाहिए थी नहीं होगी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये रमजान के कई दिन गुजर गए हमारे हाथों से, अब तो कुछ दिन बाकी है, ये मगफिरत का आसरा चल रहा है, जितने दिन गुजरे हैं गफलत में अल्लाह से माफी मांग लो, आइंदा जो दिन बाकी है अल्लाह से इरादा करो, अल्लाह से दुआएं मांगो कि अल्लाह हमें इन दिनों को सही तरीके से गुजारने की तौफीक नसीब फरमा, नमाजों की पाबंदी की तौफीक नसीब फरमा, रोजों की तौफीक नसीब फरमा। ये रमजान मुबारक का महीना, गर्मी में रमजान आए, मेरे प्यारे दोस्तों रमजान में गर्मी बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं, अरे रमजान में गर्मी बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं, रोजा रख लो इस तसव्वुर के साथ कि अल्लाह मैं ये रमजान की गर्मी को बर्दाश्त कर रहा हूं, तुम उस पर जहन्नम की आग को हराम कर देना। तो मेरे प्यारे दोस्तों, दुनिया की आग हमसे बर्दाश्त नहीं है, जहन्नम की आग कैसे बर्दाश्त होगी? तो आज से मेरे प्यारे दोस्तों इरादा रखो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करेंगे इंशाअल्लाह। आपकी मोहब्बत का तकाजा यह है कि आपके हुक्म के मुताबिक जिंदगी गुजारना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक जिंदगी गुजारना। आपने जो जो कामों का कहा, जिन जिन बातों का हुक्म दिया, उन बातों को करने वाला बन जाए, जिन बातों से रोका, इन बातों से रुकने वाला बन जाए। अल्लाह हम सबको इस बात की तौफीक नसीब फरमाए, नमाजों का पाबंद बनाए, रोजों का पाबंद बनाए। लेकिन रमजान के महीने में एक बात का तो वादा कर लो मेरे प्यारे दोस्तों, जितने दिन गुजर गए आज से तो कह दो हम इंशाअल्लाह,
कहो इंशाअल्लाह, नमाज की पूरी पूरी पाबंदी करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक नसीब फरमाए। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सुन्नत बाकी सुन्नत पढ़।